नमस्कार दोस्तों, मैं सुंदर नैन आज आपका स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube चैनल जिसका नाम सुंदर नैन है। दोस्तों, सर्दियों का मौसम है और सर्दियों में खांसी होना एक आम बात है। दोस्तों, मौसम चेंज होता है। उस मौसम चेंज होने के कारण दिन में गर्मी होती है, रात को ठंड होती है। और उस दौरान क्या होता है, जैसे भी मौसम चेंज होता है तो बैक्टीरिया भी ट्रांसफॉर्म होते हैं। तो उस केस में आपको खांसी होती है। तो दोस्तों, खांसी होने से पहले ऐसी क्या चीज़ लें जिससे आपको खांसी होवे ही नहीं, क्योंकि जब एक बार खांसी होती है तो ड्राई कफ भी होती है, उसके बाद कभी गीली खांसी हो जाती है, फिर आपको एंटीबायोटिक महंगे महंगे सिरप ये सब लेने होते हैं। और काफ़ी किसी किसी का तो ये 10 दिन 15 दिन एक एक महीने भी खांसी चल जाती है। तो दोस्तों, उस खांसी को होवे ही नहीं ऐसी क्या चीज़ लें जो अगर आपको शुरुआती लक्षण अगर आपको खांसी के लगे तो ऐसी क्या चीज़ लें जिससे आपको ये खांसी होवे ही नहीं, वो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो दोस्तों, वीडियो लास्ट तक जरूर देखिएगा। और दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे फिर एक बार रिक्वेस्ट करता हूँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, बेल आइकन जरूर दबाइए जिससे आपको मेरे वीडियो की लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। दोस्तों, जैसे कि सर्दियों के मौसम में खांसी होना एक आम बात है और खांसी की शुरुआत हो उसमें आपको सबसे पहले गले में खराश होती है, धसक होती है और आपको गले में खिंचखिच जिसे बोलते हैं वो भी आपको ऐसा कई बार फील होता है। थ्रोट इन्फेक्शन हो जाता है, गले में इन्फेक्शन हो जाती है, नाक बंद होती है। ये काफ़ी लक्षण पाए जाते हैं जिससे आपको पता चल जाता है कि खांसी की शुरुआत होने वाली है। तो दोस्तों, खांसी की शुरुआत होने से पहले ही आपको मैं बताता हूँ, एक टैबलेट है जिसका नाम है कफसिल्स। दोस्तों, ये टैबलेट क्या, वैसे तो लॉन्जी है, इसको चूसा जाता है। दोस्तों, ये टैबलेट अगर आप हर 3 घंटे में 4 घंटे में अगर आप इसको लेते हैं तो आपके गले में जो खराश है वो आपकी ठीक हो जाएगी। और दोस्तों, मेनली जो खांसी का कारण होता है वो खराशी होती है। शुरू में खराश होती है, उसके बाद धीरे धीरे जब बैक्टीरिया पनपते हैं तो वो धीरे धीरे बढ़कर वो खांसी का रूप ले लेती है। और खांसी में भी अगर आप लापरवाही करते हैं, शुरू में ही दवाई नहीं लेते, तो वो फिर खांसी बढ़ते बढ़ते आपको क्रोनिक से एक्यूट हो जाती है। फिर आपको एंटीबायोटिक भी लेनी पड़ती है, सिरप भी लेने पड़ते हैं। कई बार एंटीबायोटिक सिरप से भी ठीक नहीं होती, तो उसको काफ़ी लंबे दिन चल जाती है। तो दोस्तों, मैं आपको यही सलाह दूंगा, अगर आपको खांसी है तो आपको एक कफसिल्स जरूर यूज़ करनी चाहिए। क्योंकि कफसिल्स लेते ही, क्योंकि मैंने काफ़ी कस्टमर्स को देता हूँ कफसिल्स, और मुझे भी अगर कभी खांसी होती है तो मैं पहले से ही कफसिल्स ले लेता हूँ। और कफसिल्स लेते ही आप जैसे इसको चूसते रहते हैं तो उससे क्या, आप उस धीरे धीरे उसका जो रस है वो आपके गले से होके जाता है, तो आपको काफ़ी स्मूथ गले में आराम मिलता है, काफ़ी स्मूथ आपको फील होता है और धीरे धीरे आपकी वो खांसी ठीक हो जाती है। और अगर आप शुरू में इसको नहीं लेते हैं और धीरे धीरे बढ़ के वो खांसी बड़ा रूप लेती है तो फिर उस केस में आपको फिर ड्राई सिरप या वेट कफ के लिए आपको एक्सपेक्टोरेंट लेना पड़ता है। तो दोस्तों, अगर खांसी शुरू हो रही है और आपको लगता है कि धसक स्टार्ट हो गई है तो आप शुरू में ये कप्सिल्स आती हैं, ये देखिए, ये कप्सिल्स हैं, इसको आप लेंगे। इसको मैक्सिमम एक दिन में 8 ले सकते हैं। तो मैं तो आपको कहूँगा हर 4 घंटे में आप ले सकते हैं या हर 6 घंटे में आप ले लीजिए। अगर ज़्यादा है तो 4 घंटे में 3 घंटे में आप इसको स्वेलो कर सकते हैं, इसको आप चूस सकते हैं। तो दोस्तों, आप देखना, आपको बहुत जल्दी आराम मिलेगा। और ये प्रैक्टिकली जो मैं कस्टमर्स को देता हूँ उनके भी रिव्यूज है, मेरे खुद के पर्सनल रिव्यूज है, इस बेस पे आपको बता रहा हूँ। दोस्तों, इसमें एक्चुअली जो सॉल्ट है वो है डाइक्लोरोबेंजाइल अल्कोहल एंड एमिल मेटाक्रिसोल। दोस्तों, इसमें ये सॉल्ट है, इसका काम क्या है कि आपके गले को स्मूथिंग इफेक्ट करता है। हाँ दोस्तों, अगर किसी को इससे हाइपर सेंसिटिविटी होती है तो वो इसको ना ले, और अगर किसी को इस प्रकार की कुछ इससे रिएक्शंस हैं तो अपने डॉक्टर से कंसल्ट कर लें। हालांकि ऐसा कुछ केस मेरे सामने नहीं आया है, फिर भी कंपनी अपनी तरफ से कह के चलती है कि इसका अगर आपको किसी प्रकार से अगर कोई साइड इफेक्ट फील होता है तो आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें। हालांकि कॉमन सी बात है, हर दवाई के कुछ न कुछ छोटे मोटे साइड इफेक्ट होते हैं, बट अभी तक मेरे सामने इस प्रकार का कोई केस नहीं आया है। हाँ, कोई अगर प्रेग्नेंट है और कुछ सर्जरी होनी है उससे पहले डॉक्टर से कंसल्ट जरूर करें, क्योंकि कोई भी चीज़ इस प्रकार की लेने से पहले अपने डॉक्टर से कंसल्ट जरूर करना चाहिए। तो दोस्तों, अगर आप कफ चूसते हैं और साथ ही साथ अगर आप सर्दियों में च्यवनप्राश का सेवन करते हैं तो आपको डेफिनेटली खांसी होगी ही नहीं। अगर आपको स्टार्टिंग हुई है तो जल्दी से ठीक हो जाएगी। और च्यवनप्राश के बारे में और भी अगर आपको तथ्य जानने हैं तो उसका भी एक वीडियो है जो मैं आपको डिस्क्रिप्शन लिंक में दे दूंगा, वहाँ जाके आप उस वीडियो को देख सकते हैं। दोस्तों, ये कप्सिल्स की अभी टीवी पे ऐड भी आ रही है, और टीवी पे ऐड आती है वो जस्ट फॉर देयर प्रमोशन, वो अपनी प्रमोशन के लिए ऐड करते हैं। बट मैं तो आपको जो प्रमोट कर रहा हूँ वो एक एक्सपीरियंस के आधार पे बता रहा हूँ।
दोस्तों कंपनी के नाम सिप्ला है और ये अभी ₹2.70 की एक लॉन्जिस पड़ती है, ₹27 इसकी MRP है। तो दोस्तों इसको आप सुबह दोपहर शाम भी ले सकते हैं, हर 3 घंटे में भी ले सकते हैं और हर 4 घंटे में ले सकते हैं। जैसे आपको अगर लगता है कि जितना जल्दी आपको आराम चाहिए तो आप ज़्यादा भी ले सकते हैं। मैक्सिमम आप इसको दिन में 8 ले सकते हैं। तो दोस्तों ये इसकी एक छोटी सी जानकारी थी। अगर आपको जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और इसके रिगार्डिंग और कुछ पूछना हो तो आप कमेंट्स बॉक्स में लिख सकते हैं। और अगर आप मुझसे बात करना चाहते हैं तो आपको प्ले स्टोर पे एक ऐप है जिसका नाम कॉल मी 4 है। वहाँ जाकर आप वो ऐप डाउनलोड कीजिए। वहाँ मेरी आईडी आपको सर्च करनी होगी sundarnain@CM4। आप वहाँ पे जाके मुझसे बात भी कर सकते हैं। तो दोस्तों एक बार फिर आपसे विदा लेते हुए आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए, बेल आइकन जरूर दबाइए जिससे आपको मेरे वीडियो की लेटेस्ट नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल सके। नमस्कार।